हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल प्रियामनी स्पीक्स। और आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक बहुत ही आसान, स्वादिष्ट और हेल्दी नाश्ता, वर्मिसेली उपमा। इस उपमा को बनाना बहुत ही इजी है। मैं वीडियो में आपको कुछ टिप्स बताऊंगी जिससे हर बार ये उपमा एकदम खिली खिली बनकर तैयार होगी। वर्मिसेली उपमा को अलग अलग जगह पर अलग अलग नाम से भी जाना जाता है, जैसे सेमिया उपमा, सेवई उपमा, और खासकर बच्चे ना इसे नूडल उपमा कहते हैं, और मेरे बच्चे तो यही कहते हैं। ये इतनी टेस्टी होती है कि ये बच्चों से लेकर बड़ों तक सभी को बहुत ही पसंद आती है, और ये झटपट से बन भी जाती है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले 2 कप मैंने लिया है सेवई। इसे अब हम ड्राई रोस्ट करेंगे। आप चाहे तो थोड़ा इसे घी में भी रोस्ट कर सकते हैं, लेकिन मैंने इसे सिर्फ कढ़ाई गर्म करके डाल दिया है, और धीमी आंच में इसे कम से कम 5 से 7 मिनट के लिए हमें भूनना है, जब तक कि इसका कलर थोड़ा चेंज ना हो जाए। आप देख सकते हैं इसका कलर सुनहरा हो गया है थोड़ा। तो अब इसे क्या करेंगे कि एक प्लेट में निकाल लेंगे और इसे बिल्कुल ठंडा कर लेंगे। अब एक चॉपर में मैंने लिया है प्याज और हरी मिर्च और अदरक। इन सभी को हम एकदम फाइनली चॉप कर लेंगे। तो यहाँ पर ये तैयार हो गया है। अब एक कढ़ाई को गर्म करें और इसमें ऐड करें घी। घी थोड़ा मेल्ट हो जाए तब इसमें हम डालेंगे मूंगफली और काजू। अब इन दोनों को हमें धीमी आंच पर थोड़ी देर के लिए भूनना है, कम से कम 2 मिनट के लिए। 2 मिनट में ये अच्छे से भून जाता है। मैंने यहाँ थोड़ा सा किशमिश भी ऐड किया है, आप चाहे तो डाल सकते हैं। अब इसे भी सिर्फ 30 सेकंड के लिए हम भूनेंगे और फिर फटाफट इसे गैस से निकाल लेंगे। तो यहाँ पर इसे निकाल कर मैंने अलग रख लिया है। अब यहाँ पर कढ़ाई गर्म है तो मैंने यहाँ थोड़ा सा घी और ऐड किया है। फिर इसमें चना दाल और उड़द दाल डालकर इसे हम 1 मिनट के लिए भूनेंगे। थोड़ा सा जब इसका कलर चेंज हो जाए, सुनहरा हो जाए, तब हम इसमें राई ऐड करेंगे। जब राई अच्छे से तड़क जाए फिर इसमें हम कड़ी पत्ता ऐड करेंगे। अब इसमें हम बारीक कटा हुआ प्याज, अदरक और हरी मिर्च ऐड करके अच्छे से भूनेंगे। फिर इसमें अपने पसंद का सब्जी ऐड करें। मैंने यहाँ गाजर, बीन्स और मटर ऐड किया है। अब इन सभी को हमें भूनना है कम से कम 3-4 मिनट के लिए। तो मैंने यहाँ इसे मीडियम फ्लेम पर ही अच्छे से भून लिया है। जब ये अच्छे से भून जाए तब इसमें हल्दी और लाल मिर्च पाउडर मैंने ऐड किया है। कश्मीरी रेड चिली पाउडर है। साथ ही मैंने यहाँ स्वाद के अनुसार नमक भी ऐड किया है। इस उपमा में ना बहुत सारे मसाले नहीं जाते हैं, बिल्कुल सिंपल सा उपमा ये बनता है सिर्फ हल्दी डाल के। लेकिन मैंने यहाँ थोड़ा सा कश्मीरी रेड चिली पाउडर डाला है, इससे इसका कलर भी बहुत ही अच्छा आता है इसलिए। और उपमा बनाने के लिए ना पानी का जो मेजर होता है वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो जितना आप सेवई ले रहे हैं उसका 1.5 गुना हम इसमें पानी ऐड करेंगे। मैंने 2 कप सेवई के लिए 3 कप पानी ऐड किया है। साथ ही मैंने यहाँ 1 चम्मच चीनी ऐड किया है। चीनी ऐड करने से इसका टेस्ट काफी ज्यादा अच्छा आता है। अब इन सभी को एक बार अच्छे से मिक्स करिए और इसका लिड लगा दे और इसे अच्छे से बॉयल आने दे। एक बार जब इसमें अच्छे से बॉयल आ जाए तब आप इसमें धीरे धीरे सेवई ऐड करें और इसे अच्छे से मिक्स कर ले। अभी आप देख सकते हैं कि इसमें काफी ज्यादा पानी दिख रहा है, तो इसे हम 2-3 मिनट के लिए इस तरीके से खुले में ही पकाएंगे। अब इसमें आधे नींबू का जूस हम इसमें ऐड करेंगे। लेमन भी डालना इसमें बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे इसका टेस्ट भी काफी चटपटा सा आता है और सेवइयां जो होती है वो एकदम खिली खिली बनती हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो पानी है वो बिल्कुल कम हो चुका है। तो अब इसका लिड लगा लें और इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर हमें पकाना है। एकदम छोड़ देना है सिम पर कम से कम 5-7 मिनट के लिए। 7 मिनट में ये उपमा बिल्कुल एकदम अच्छे से पक जाती है और पानी भी बिल्कुल गायब हो जाता है। तो यहाँ पर मैं चेक कर रही हूँ कि कहीं पानी तो नहीं है, पर यहाँ पर पानी नहीं था, बिल्कुल अच्छे से ड्राई हो चुका है। लेकिन अभी हम इसे मिक्स नहीं करेंगे, इसे रेस्ट करने के लिए छोड़ेंगे कम से कम 5 से 10 मिनट के लिए। यदि आप गरम गरम में ही इसे मिक्स कर देंगे ना तो ये बिल्कुल खिचड़ी बनकर तैयार हो जाएगी। तो आप इसे कम से कम 10 मिनट के लिए रेस्ट पर दें, तभी ये उपमा एकदम खिली खिली परफेक्ट बनकर तैयार होती है। तो मैंने इसे 5 मिनट के लिए छोड़ दिया था और आप देख सकते हैं कि ये बिल्कुल अच्छे से एकदम खिली खिली सॉफ्ट उपमा बनकर तैयार हुई है और बहुत ही मज़ेदार बनकर तैयार हुई है। तो यहाँ पर मैंने लास्ट में डाला धनिया पत्ता और मैंने ऊपर से डाला है ये जो हमने ड्राई फ्रूट्स अभी भून कर रखा था ना, वही। मैं उपमा में पहले नहीं ऐड करती हूँ, नहीं तो क्या होता है ना कि ये जो नट है वो सॉगी हो जाते हैं और मुझे इनका क्रंचीनेस काफ़ी ज़्यादा पसंद है, इसलिए मैं लास्ट में ऐड करती हूँ। आपको जैसा पसंद हो आप इसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ पर ये उपमा तैयार है, तो मैं इसे प्लेट पर निकाल रही हूँ और इसे गार्निश करें थोड़े से लेमन के साथ। बहुत ही मज़ेदार और बहुत ही आसान ये उपमा, सेवइयाँ उपमा हमारा बनकर तैयार है। तो आप भी इसे ज़रूर बनाएं। वीडियो में बताए गए इंपॉर्टेंट टिप्स को आप अपने ध्यान में रखकर बनाएंगे तो ये एक बार में ही एकदम परफेक्ट और खिली खिली उपमा बनकर तैयार होगी। आई होप ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। यदि पसंद आई है तो प्लीज़ इसे लाइक करें, कॉमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलती हूँ आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।